जिनको कफ है, बलगम है, हालांकि इसके लिए बहुत सारे नुस्खे आयुर्वेद में हैं, जैसे कि हम लोग बहुत सारे रोगों में प्रयुक्त करते हैं पंचकोल। पंचकोल चूर्ण बनाए भी मिलता है, बाजार में भी मिलता है, हम भी बनाते हैं पंचकोल। चव्य, चित्रक, पीपल, पिपला मूल और सौंठ, इन 5 द्रव्य को हम लोग पंचमूल बोलते हैं। इन 5 मूलों को लेकर के इसका पाउडर करके यदि आप 2-3 ग्राम की मात्रा में उस पाउडर को शहद से चाटते हैं तो जितने भी तरह की आपकी जो कफ की परेशानी है, बलगम हो, कितना भी भयानक आपको साइनस की शिकायत हो या सर्दी रहती हो, उसमें ये बहुत ही लाभकारी है।